हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन मु सकाल सकाल गाधे आसिक वाशिंग मशीन रे लुगा पकई देके वाशिंग मशीन चलाऊली मो लुगाड़ा भलसे वाश हो जाऊ मो माँ आसी तापर पहुँची गले मंदिर रू पूजा काम सारिकी आइला बेलू एत रागिकी आसते बाबा ये कहीं हठात रागिकी आसते मत आहरी गाल देले कहले तू तो मतलब किसी करनु मु तो बैगण काढ़ी देई पोड़ापाई देखिले दीटा बैगण अच्छी ना कहले हाँ अच्छी से बेला काढ़िले भात बाड़िए पखाड़ खाइबा कहले तू बैगण पोड़ीनु मुझे बैगण ठंडा थिला आपण मैंने तो जानते फ्रिज सांगे सांगे बैगण काढ़ी पोड़ा मान तो सी तो कांसी जाए गाड़ी शुणिकी मोमोर आसिक चुपचाप बसीगनी मो मामा को अनई थी किस कहते खाई देवे कि ना किए जाना कैमेरा टे मारदेनी तापर फल सब मंदिर भोग नागी आसला मुझे बस खायापी नागिनी मुझे खाईते आनते आनते मुझे बस खाऊ थाए केते खाईते आनुंट किए जाने मुझे बस खाऊनी तापर मो मामा आसीगले कहले मत एसिड हो गला मत एसिड टैबलेट दे मुझे से खाइले एसिड एक्चुअली आम घर समस्त को मैक्सिमम लोगों को एसिड तो मामा रागिकी कहले तो सीडी ऑर्डर कर सीडी कहीं मुझे आसो आसो तो आज एक्चुअली गोटे सीडी अमेजन ऑर्डर करी से आसवाई भारी सारा तो तापर गनी भावनी बाबा किसी पैसा दियो कर चा मुझे दूसरी दी तापर मुझे अरे मत दब ना कौन दे कहले कैश ने मुझे ना ऑनलाइन दियो कहले दा दूसरी दी से मो बापा कहते माँ कहला कैश दौलू दे बाड़ खाई तापर बैगण एमती पोड़ा चली आम तो खाईने आम बाप झीर माने एमती कथा को मो माँ हसुची तापर आसी पहुँचीगला सीढ़ी रे मो बापा चढ़ी सब जिनस पत्र रखुले देखुले सीढ़ीटा से स्ट्रंग अच्छी कि ना एमती जरी आसला सरी मुझे माने अनबॉक्सिंग वीडियोटा माने कर पारे कारण टे एमती माहौल टे जाम थिला सीढ़ी पैकेज पड़ता आउ एठी सीढ़ी आणिक रख सारे अलरेडी आम देखते लंबा सीढ़ी थिला तापर छोट सीढ़ीटा आसला कहीं यहाँ माने जिनस पत्र पुछापुछी आ जिनस पत्र रखीते भी उपरे भल फैन फैन पोछते बहुत भल एटा अच्छी किंतु एटा तो अलग काम लगे आटा नहीं कि घर भितर पूरेकी मुव करवा बहुत कष्टकर सेटू सीटा भल आसी सीटा बहुत स्ट्रंग भी अच्छी ड्यूरेबल भी अच्छी माने ठीक ठाक अच्छी तो ये मो माँ कती गनी मुझे माँ सीढ़ी भल लगे तो हाँ ना हाँ भल तापर मो माँ बापा लगिगले फिर मोबाइल मो बापा ये स्नैक वीडियो देखुं तापर मो मामा नागिले शॉपिंग जिनस आउ कौन देखिए तो आजिकार वीडियो एमती किसी थिला तो आजिकार वीडियो को आम ये बाप छुआ माँ समाप्त कलु बाय बाय।